हाँ जी वीरो सत श्री अकाल। सो वीरो जी ये आइटम हर मैडिकल स्टोर तो उपलब्ध आ। ये अपने बजुर्गों के फेफड़िया को स्ट्रोंग करती आ। सो जोड़े बजुर्गों को साह खिंचवा आता सो उन्होंने बजुर्गों लिए ये एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा वधिया। सो वीरो हर इंसान अपने घरे ये आइटम जरूर लिया के रखे। सो यूथ भी इस नाल नौजवान वीर भी एक्सरसाइज कर सकते हैं। सो ये अपना साह परपक्क होंदा। सो वीरो होर साह का कोई मैडिकल इलाज ज़्यादातर बनया नहीं। सो इस एक्सरसाइज नाल ही साह जानी कि बहुत वधिया बंदे नूं आउण लग जांदा जे डेली आपां इस चीज़ नाल एक्सरसाइज करांगे। सो धन्नवाद, बहुत बहुत मेहरबानी जी। जरूर लेके आओ ये आइटम। थैंक्स।